ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿੱਤਾਂ ਦੀ ਬੀਏ ਫਸਟ ਈਅਰ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਏ ਫਸਟ ਈਅਰ ਦੀ ਸਾਡੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਸ਼ਬਦ ਸਵੇਰਾ ਸ਼ਬਦ ਸਵੇਰਾ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਕਾਵ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਵੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹਨ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਵੀ ਹਨ ਜੀ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਤੇ 40 ਸ਼ਲੋਕ ਸਾਡੀ ਇਸ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹਨ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਹਨ ਉਹ ਆਪਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ ਜੀ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਲੋਕ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਸ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਲੋਕ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਸਿਰਲੇਖ ਹੇਠ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਸ਼ਲੋਕ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਪਿਛਲੀ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਸੀ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਲੋਕ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ ਬਿਰਹਾ ਬਿਰਹਾ ਆਖੀਐ ਬਿਰਹਾ ਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਜਿਸ ਤਨ ਬਿਰਹਾ ਨਾ ਉਪਜੈ ਸੋ ਤਨ ਜਾਨ ਮਸਾਨ ਸੋ ਬਿਰਹਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੈ ਉਸਦੀ ਗੱਲ ਇਸ ਸ਼ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ ਫਰੀਦਾ ਇਹ ਵਿਸ਼ ਗੰਦਲਾ ਧਰੀਆਂ ਖੰਡ ਨਿਵਾਤ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਰਹਿ ਗਏ ਇੱਕ ਰਾਤੀ ਕੇ ਉਜਾੜ ਸੋ ਸੰਸਾਰਿਕ ਪਦਾਰਥ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ ਨਾਲ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੰਦਲਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਬੀਜਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਤੇ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਇੱਥੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਹਨ ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਫਰੀਦਾ ਦਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਕਿ ਕਿਉਂ ਡਿਠੋਕ ਜਿਉਂ ਡਿਠੋਕ ਨਿਹਾਲ ਇਹ ਨਿਰਦੋਸ਼ਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਹਮ ਦੋਸ਼ਾਂ ਦਾ ਕਿਆ ਹਾਲ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਘੜਿਆਲ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਜੋ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਨਿਰਦੋਸ਼ੇ ਨੂੰ ਹੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਚੋਟਾ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹਨ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੜਿਆਲ ਅਸੀਂ ਲੱਗਿਆ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੋਹਾਰ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਇੱਕ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਸਨੂੰ ਚੋਟ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦੋਸ਼ ਭਰੇ ਪਏ ਹਨ ਸੋ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੋਸ਼ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੋਵੇਗਾ ਸੋ ਅਗਲਾ ਸ਼ਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਦਾ ਕਿ ਫਰੀਦਾ ਵਾਰ ਪਰਾਏ ਵੈਸਣਾ ਸਾਈ ਬੁਜਨਾ ਦੇ ਜੇ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਰੱਖ ਸੀ ਜਿਉ ਸਰੀਰੋਂ ਲੈ ਸੋ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦਰ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਭੂ ਪਤੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਹੈ ਉਸਦਾ ਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਦਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਦਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪਰਾਏ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਾ ਭੇਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਪਰਾਏ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿੰਦ ਹੈ ਉਹ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਸੋ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ਼ ਤੇ ਸਿਰਫ਼ ਇੱਕ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਬਣਿਆ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸੋ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਸਾਡੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਤੇ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ ਸ਼ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਸੋ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਦੇ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਏ ਸ਼ਲੋਕ ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ਲੋਕ ਹੈ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਫਰੀਦਾ ਇੱਕ ਨਾ ਆਟਾ ਅਗਲਾ ਇੱਕ ਨਾ ਹੀ ਲੋਣ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਗੇ ਗਏ ਸਿੰਘਾ ਪਟ ਚੱਟੀ ਖਾ ਚੱਟਾ ਖਾਸੀ ਕੌਣ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾਸ਼ਵਾਨਤਾ ਹੈ ਉਸਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖੀ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾਸ਼ਵਾਨ ਹੈ ਤੇ ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸੋ ਮੌਤ ਦੀ ਅਟਲਤਾ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਦੇ ਹੋਏ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੇਖਰੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਆਟੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੂਣ ਦੀ ਉਦਾਹਰਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕਈ ਆਦਮੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਟਾ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰੰਤੂ ਕਈਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਆਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੂਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਜਨਮ ਹੈ ਮਨੁੱਖੀ ਜਨਮ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਦਾ ਮਾਪ ਇਹ ਝੂਠੇ ਪਦਾਰਥ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਨੁੱਖੀ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਭਗਤੀ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਝੂਠੇ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਖਚਤ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਸੋ ਮਨੁੱਖੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਦਾ ਆਧਾਰ ਇਹ ਝੂਠੇ ਪਦਾਰਥ ਨਹੀਂ ਹਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਜਦੋਂ ਰੱਬੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪਵੇਗਾ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਖ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ
इन्हां संसारिक पदार्थां दे आधार ते नहीं कीती जावेगी, सगों उसदे कीते होए अपने कर्मां दे आधार ते कीती जावेगी। सो जेकर मनुख चंगे कर्म करता है, चंगे अपना जिहड़ा जीवन है वह बनाउंदा है, परमात्मा की भगती करता है, चंगे कर्म करता होया मनुखी जीवन नूं गुजारदा है, ता कहिंदे उस नूं परमात्मा की दरगाह दे विच वी सन्मान जिहड़ा है वह प्राप्त होवेगा। नहीं तो फिर जेकर मनुख इन्हां झूठे पदार्थां दे मगर लग जाता है तो उसनों भी कई तरह दीआं सजावां जिहड़ियां हन उत्थे भुगतणियां पैंदियां हन। सो मनुखी जीवन का असल आधार उसदे कीते होए नेक अमल ही हन, नेक कर्म ही हन। सो अगे चलदे आ, कहिंदे फरीदा दोहों दीवी बलंदिया मलक बैठा आए गुड़ लीदा घर घट रूटिया दीवड़े ग्यो बचाए। सो उस मनुखी शरीर नाशवान है, मौत अटल है, इसने एक दिन आना ही आना है। सो इस गल दे लई जिहड़ी है फरीद जी कहिंदे हन कि कहिंदे मनुख दे मरन वेले की अवस्था जिहड़ी है उसका जिक्र करते हुए कहिंदे हन कि अजे फरीदा दोहों दीवी बलंदिया मलक बैठड़ा आए। कहिंदे अजे अखियां दे दो दरवाजे जिहड़े सन उह जग ही रहे सन कि जिहड़ा कहिंदे अजे अखां जिहड़ियां दोवें अखां खुल्लियां ही सन कि उहनां दे सामने मौत दा फरिश्ता जिहड़ा है उह आ के खड़ा हो गया। उसने शरीर रूपी किले दे उपर अपना कब्जा कर लिया ते रूह जिहड़ी सी उसनों उस दे विचों लुट के लै गया ते जांदा होया दोहां अखां दे जिहड़े दीवे सन उन्हां नूं बुझा के जिहड़ा मनुखी शरीर सी उसनों मुर्दा बना के सुट गया। सो बाबा फरीद कहिंदे हन मौत दे फरिश्ते दे सामने जिहड़ी हर दुनियावी शक्ति जिहड़ी है उह बेबस हो जाती है। सो मौत अटल है, इसने एक ना एक दिन आना ही है। सो अगे कहिंदे फरीदा कर्ण मुसला सूफ गल दिल काती गुड़वात बाहर दिसे चानना दिल अंधियारी रात। सो धार्मिक जीवन के जिहड़े पखंड हन उन्हां दी जानकारी जिहड़ी है इत्थे श्री गुरु जी ने दित्ती है कि मनुख जिहड़ा है वह सच्चे दिलों भगती नहीं करता सगों वह धार्मिक पखंडा के मगर लग्या रहता है। कहिंदे लोग विखावा करन लई ही धार्मिक जीवन जिहड़ा है धारण करन वाले पखंडी किरदार का चित्र साढ़े सामने पेश करते हुए शेखपुरी जी दी आखते हैं फरीदा कन्न मुसला सूफ सूफ गल गल दा सॉरी गल दिल्ली दिल काती गुड़बात। सो कहते हैं कि मैं पखंड करते हुए ने अपने मुंडे के उत्ते नमाज पढ़ने वाली जी चटाई है सब जी है वह रखी हुई है ते गल दे विच गल दाती काती गुड़बात ते गल दे विच जिहड़े हन सूफ दे कपड़े पहने हुए हन इस पहरावे दे नाल मैं पूरे दा पूरा फकीर जापदा हाँ। मेरी जुबान भी बड़ी मिठी है गुड़बात मेरी जुबान गुड़ वर्गी मिठी है पर मेरा दिल साफ नहीं है बाहर दिसे चानना दिल अंधियारी रात पर मेरा दिल साफ नहीं है मेरा दिल तो छुरियां चलाउंदा फिरदा है अजिहा पखंडा भरिया दिखावा करके वेखण वाले नूं तां मैं बहुत गुणी ज्ञानी जिहड़ा है सत महात्मा लगता हाँ पर जिहड़ा है मैनू मेरी जो दिल की हालत है उसनों मैं समझ सकता हाँ। हर कोई समझदार है कि मैनू रब का बड़ा ज्ञान है पर असल दे विच मेरे अंदर ता अज्ञानता का हनेरा भरिया पिया है। सो मैं कोई जिहड़ा पीर फकीर जां साधु संत नहीं हाँ मैं ता एक जिहड़ा है औगुणा नाल भरिया होया मनुख ही हाँ जिस दे दिल दे विच कुछ होर चल रहा है ते बाहर कुछ होर है ते कहिंदे मैनू कोई ज्ञान नहीं है मैं ता अज्ञानता दे हनेरे दे विच भरिया फिरदा हाँ। सो अगे चलदे आ जी फरीदा खिबड़ मेखा अगलिया जिंद नकाई मेख कहिंदे वारी आपो आपणी चले मसायक सेक। सो बाबा जिहड़ा शिवरी जी हन उह कहिंदे हन कि थां थां तों तोपियां नाल भरी हुई पाटी जिहड़ी है पुराणी जुली दा जिहड़ा चित्र है इत्थे जिहड़ी उदाहरण दित्ता मनुखी शरीर जिहड़ा नाशवान है इसने खत्म होना है। सो इस दी उदाहरण उन्होंने एक पाटी पुराणी जुली दे नाल कीती है। सो थां थां तों तोपियां दे नाल भरी हुई पाटी पुराणी जुली दा चित्र पेश करते हुए कहिंदे हन कि मनुखी शरीर जिहड़ा है वह नाशवान है इस दी कोई गारंटी नहीं है।
सो कहते इस नालों ता पाटी पुरानी हुई झुली जिहड़ी है जिसनू जगह जगह तो जिसके लंघार उतरे पे हैं ते उन्होंने तोपा तोपे ला ला के जिहड़ा है सीता गया है। सो कहते उस पाटी पुरानी झुली की ता अजे बुनियाद है पर मनुखी साहा की कोई भी बुनियाद नहीं है। सो मनुखी जिहड़ा है शरीर है वह नाशवान है इस दे साहा की कोई बुनियाद जिहड़ी है वह नहीं है। पता नहीं कदों इस शरीर के विचों सुआस निकल जाने हैं। माफ करना टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह ना सानू साडी जिहड़ी वीडियो वह विच रुकनी पई सी। सो हुण अगे असी जिहड़ी है अपने अगले श्लोक वल जांदे आ अगे जिहड़ी वीडियो असी जारी करदे आ। सो कहिंदे अगले श्लोक दे विच फरीद जी जिहड़े हन वह कहिंदे हन कि फरीदा सिर पालिया दाढ़ी पली, फरीदा सिर पालिया दाढ़ी पली मुछां भी पलियां, कहिंदे पे मन गहले बावले, पेमन गहले बावले कहिंदे मानस क्या रलियां। सो माणी क्या रलियां। सो इस दे विच भी जिहड़ा मनुखी शरीर है उसकी नाशवानता की ही गल की गई है कि कहिंदे बुढ़ेपे की अवस्था का जिक्र करते हुए जिहड़े हन बाबा फरीद जी कहिंदे हन बुढ़ेपे का साकार चित्र साडे सामने जिहड़ा है पेश करते हुए कहिंदे हन कि हे मनुख तेरे सिर तेरा जिहड़ा सिर दे वाल हन कहिंदे हे मनुख हुण जिहड़े तेरे सिर दे वाल हन वह चिट्टे हो गए हन, बुढ़ेपा आ चुक्या है सिर दे जिहड़े वाल हन वह चिट्टे हो गए हन, तेरी दाढ़ी भी चिट्टी हो गई है ते मुछां भी चिट्टियां हो गईयां हन। सिर पालिया दाढ़ी पली मुछां भी पलियां, सिर चिट्टे वाल चिट्टे हो गए हन, दाढ़ी दे वाल चिट्टे हो गए हन, मुछां भी चिट्टियां हो गईयां हन। तू कहिंदे हुण तैनू पता है कि तेरे उत्ते बुढ़ेपा जिहड़ा है वह पूरी तरह आ चुका है। सो तू नाम सिमरन तो नाता तोड़ के बेपरवाही दे नाल कमला होया फिरदा है, तैनू पता है कि बुढ़ापा तेरे ते आ चुका है, तेरी उम्र जिहड़ी है हुण बहुत थोड़ी रह चुकी है, पता नहीं अगला श्वास जिहड़ा है वह कदों तेरे शरीर दे विचों निकल जावे, फिर भी कहते तू जिहड़ा है कमला होया जिहड़े संसारिक पदार्थां नूं भोगता फिरदा है नाम दे नालों भगती दे नालों तेरा नाता जिहड़ा है वह टुटिया होया है, तू नाम सिमर तो नाता तोड़ के बेपरवाही दे नाल कमला होया फिरदा है, दुनियावी पदार्थां दे जिहड़े स्वाद हन उहनां दे मगर लग्या फिरदा है, पर तेरे सिर ते मौत दा ढोल वज रिहा है। सो तेरे सिर दे उत्ते मौत दा ढोल वज रिहा है, इस करके तेनू संसार दे इन्हां जहरीले पदार्थां दा मोह छड्ड के रब्बी भगती दे मार्ग दे उपर चल के रब्बी मेहरां हासिल करनियां चाहीदियां हन। सो तेनू समां रहिंदे परमात्मा दी भगती जिहड़ी है उह कर लैणी चाहीदी है। अगे कहिंदे हन फरीदा साहिब दी कर चाकरी दिल दी ला पराद दरवेशां ने लोड़िए रुखां दी जेरां। सो भगती मार्ग की जिहड़ी है उत्ते चलण की जिहड़ी है सिक्ख्या दिंदे होए शेख फरीद जी सानू समझाउंदे हन कि सानू इस दुनिया दे विच जिहड़े भी बहम भरम जिहड़े हन उहनां नूं दिलों कट देना चाहीदा है, सानू इस दुनिया विच रहिंदिआं होइआं साडे दिल दे विच पैदा होए वहमां भरमां नूं कट देना चाहीदा है, उस सच्चे साहिब की चाकरी करनी चाहीदी है, उस परमात्मा की भगती करनी चाहिए है, उसकी चाकरी करनी चाहिए है, अर्थात जिहड़ी है परमात्मा की भगती करनी चाहिए है। पर इस भगती मार्ग उत्ते चलण वालिआं दा जिहड़ा रुखां वर्गा जिहड़ा सबर हुंदा है ते जिगरा हुंदा है। सो कहिंदे जिहड़े मनुख इस भगती मार्ग दे उत्ते चलदे हन उहनां दा फिर जिहड़ा जिगरा है उहनां दा जिहड़ा सबर संतोख है उह रुखां वर्गा हो जांदा है, उन्हां नूं रुखां वर्गा सबर संतोख ते जिगरा फिर रखना पैंदा है। सो कहिंदे दरवेशां ने लोड़िए रुखां दी जेरां, दुनियावी पदार्थां दी चमक दमक जिहड़ी है उस दे मगर भुज्जना नहीं चाहीदा, भगती मार्ग दे उत्ते चलदिआं होइआं सबर
सच सहज जिहड़ा दृढ़ता जिहड़ी है उसका मार्ग जिहड़ा अपनाउणा चाहीदा है। सो मतलब परमात्मा दे उत्ते जिहड़ा सदा भरोसा जिहड़ा है उह बणिया साडा रहना चाहीदा है। सो अगे जिहड़ा है अगले श्लोक ते चलदे हां। किंदे फरीदा काले मेंढे कपड़े काला मेंढा वेश गुण ही भरिया मैं फिरा लोक कहन दरवेश। सो फरीदी कहते हैं कि मैं पखंडा भरे जीवन दे नाल भरिया होया हाँ, अखौती फकीर हाँ, ते लोग जिहड़े हन उह मैनू सच्चा जिहड़ा है फकीर समझ रहे हैं। एक पखंडा दे नाल भरे हुए अखौती फकीर का चित्र साडे सामने पेश करते हुए फरीदी कहते हैं कि फरीदी कहते हैं कि मेरे कपड़े जिहड़े हन उह भी काले हन, सो होर पहरावा भी काला ही है। मेरा बाहरला जिहड़ा बाहरला जिहड़ी दिख है मेरी बाहरला जिहड़ा फकीरी वेश है उसनू देख के लोकी मैनू फकीर समझ रहे हन। बाहरी पहरावा मेरा देख के लोकी मैनू फकीर समझ रहे हन पर मेरा अंदर तां गुनाहां दे नाल भरिया पिया है। सो मेरे असली जीवन दे विच फकीरां वाली एक भी गल नहीं है। इस करके इस श्लोक दे राही बाबा फरीद जी समझाते हैं कि सानू धार्मिक जीवन दे विच जिहड़ा विचर रहे पखंडा का पर्दा जिहड़ा है उस फाश करते हुए कहते हैं। धार्मिक जीवन दे विच विचर रहे लोगों के पखंडा का पर्दा फाश करते हुए कहते हैं कि सच्चे फकीर वह ही हैं जो एक रब ते भरोसा रखते हैं ते दुनियावी पदार्थों तो दूर रहते हैं। सो कहते मेरा वेश देख के पहरावा देख के लोग मैनू साध समझ रहे हैं फकीर समझ रहे हैं पर अजिहा नहीं है। सो अगे चलते हैं जी। कहते जा कुआरी ता चाओ व्याही जा कहते कुआरी ता चाओ व्याही व्याही ता मामले फरीदा एहो पछतावो वती कुआरी ना थीए। सो जिहड़ा फरीद जी ने इस दे विच जिहड़ा कहते एक जिहड़ा है औखौती फकीरी जीवन दी जिहड़ा नखेती करदे हुए मनुख नूं नेक अमलां दी जिहड़ी है उह प्रेरणा दिंदे हुए जिहड़ी है मनुख दी दो चित्ते विच फसी हुई दशा दा वर्णन कीता है। सो मनुखी जिहड़ा इस श्लोक विच इक जीव इसत्री दी उदाहरण दिंदे हन कि एक जीव इसत्री दा जिहड़ा मन है उस दे विच दो चित्ती भरी हुई है दो चित्ती दे विच भरी हुई उस दे मन दी हालत जिहड़ी है उसदा वर्णन शेखरी जी ने इस श्लोक दे विच कीता है। शेखरी जी आखदे हन कि जदों जीव इसत्री जिहड़ी है उह जीव औरत जिहड़ी है एक कुआरी हुंदी है जदों औरत कुआरी हुंदी है तां उसनूं विआह दा चाव हुंदा है पर जदों विआह हो जांदा है तां विआह होण दे नाल ही कबीलदारी दियां सारियां जिम्मेवारियां जिहड़ियां हन उसनूं आ के घेर लैंदियां हन। उह घरेलू तंगियां दुरशियां अते परेशानियां दे विच उलझ जांदी है फिर उस दे मन दी जिहड़ी हालत है उस दे विच पछतावा रहिंदा है उह पछताउंदी है कि उसने जिहड़ा विआह क्यों करवाया इस दे नाल तां उह कुआरी ही चंगी सी। सो फिर उसनूं पछताउणा पैंदा है कि उह मुड़ के कुआरी वाला जिहड़ा जीवन है उह उसदे कोल नहीं आ सकदा। सो इस श्लोक दे राहीं बाबा फरीद जी ने सानूं इह दसना चाहिया है कि जेकर फकीरी दे रस्ते उत्ते चल के कोई मन विच दुनियावी पदार्थां दा मोह पालदा रहेगा तां उस दी फकीरी जिहड़ी है उह इक पखंड बन के ही रह जावेगी। सो अजिहे दिखावे अते धार्मिक जीवन दी हमेशा जिहड़ी है कि अपने चौगिरदे दा मतलब अजिहा जिहड़ा जीवन है उह हमेशा ही अपने चौगिरदे दा नुकसान कर बैठदा है। सो जिहड़ा सानूं अपने दिल दे विच सच्चा धार्मिक जिहड़ा जीवन है उह ही धारण करना चाहीदा है पखंडी जीवन तो दूर रहना चाहीदा है। सो अगे जी हंस उड्डे कोदरा हंस उड्डे कोदरे पाया कहिंदे लोक विडाणा जाए गहला लोक ना जाणदे हंस ना कोदरा खाए। सो इस दे विच इक फकीर जिहड़ा है उसकी हालत का वर्णन करते हुए संसार नूं त्याग जिहड़ा है त्यागन की थां इस दीआं मर्यादावां दे अंदर विचरदे हुए परमात्मा की भगती करन दा जिहड़ा उपदेश है उह सानूं दिंदा है
कि सानू संसार दे विच रहिंदिया होइआं भी जिहड़ा परमात्मा की भगति जिहड़ी है वह करनी चाहिए है। सो प्रीत जी कहिंदे हन कि बाजरे के खेत विच विचरदे हंस की उदाहरण दे के सानू समझाउंदे हन कि कहिंदे जे कदे कोई हंस उड़दा जे कदे कोई हंस जिहड़ा है वह उड़दा बाजरे की पैली दे विच जेकर कदे कोई हंस उड़दा बाजरे की पैली विच जा बैठता है तां लोग उस नूं उड़ाउण दे लई चले जांदे हन। जदों कोई हंस जेकर उड़दा होया हंस जेकर किसे बाजरे की पैली दे विच जा बैठता है तां लोग भज के उस नूं उड़ाउण लई चले जांदे हन। पर कमले लोग ये नहीं जानते कि हंस जिहड़ा है वह बाजरा नहीं खांदा भाव रब की फकीरी नूं संसारिक पदार्थां दे विच विचरदिया देख के ये नहीं समझना चाहिए जो फकीर हैं जेडे फकीर लोग हैं उन्होंने संसारिक लोगों के विच विचरदिया हुई वेख के सानू ये नहीं समझना चाहिए कि उन्होंने जिहड़ी है उन्होंने कोई दिलचस्पी है। असी लोग समझ लग पाते हाँ कि जेडे साधु लोग हैं जेकर कोई फकीर साढ़े आता है कि इस नूं तां माया का मोह है संसारिक पदार्थों के विच विचरदिया होया सानू ये नहीं सोचना चाहिए कि उन्होंने भी संसारिक पदार्थों के कुछ कोई दिलचस्पी है। अर्थात फकीर जिहड़े लोग होंदे हन संसार विच विचरदे हुए भी दुनियावी पदार्थों के भोगों तो जिहड़ा है बाजरे के खेत विच बैठे हंस की तरह अभिज ही रहिंदे हन उन्हां दा इन्ना यह संसारिक पदार्थ जिहड़े हन उन्हां दे उत्ते कोई भी जिहड़ा असर है वह नहीं कर पाउंदे। सो अगे चलते हैं जी अगला श्लोक जिहड़ा श्री जी ने दस्सिया है कहिंदे फरीदा इट सराणे होए सवण कीड़ा लायो मास कहिंदे केतड़िया जुग वापरे इक तुस पाया पास। सो इस विच वी फरीद जी ने जिहड़ा है मुखी शरीर की नाशवानता उदाहरण दिंदे होए बहुत ही सोहणे ढंग नाल समझाउण दी कोशिश कीती है कि मनुख जिहड़ा मेरा अंतिम जीवन है वह फिर एहो जिहा होवेगा मरण तो बाद तेरी जिहड़ी अवस्था है वह इस तरह की होवेगी। इस गल नूं समझाउंदे होए फरीद जी कहिंदे हन कहिंदे कबर विच पए होए गले सड़े मुर्दे दा जिक्र पेश करदे होए कहिंदे हन कि यह मनुख पंछियां दीआं तुरियां जा रहियां डारां वांग जदों तेरी वारी आवेगी ता तेरे जदों तेरी जिहड़ी है वारी आ जाएगी तो तेरा सिर दे थले सराणे चिड़न की थां जिहड़ा तेरे सिर दे थले सराणे की थां इट होवेगी तेरे शरीर विच कीड़े टुरदे होणगे तैनूं कबर विच सुत्ते पए नूं इक पासे पए नूं जिहड़ियां मुद्दतां ही लंघ जाणगियां कोई पासा थलण वाला नहीं आवेगा। सो तेनू किसी ने आके जगाउणा नहीं है इस करके तेनू जिहड़ा है दुनियावी पदार्थां विच खचत होके परमात्मा तोलों मुख जिहड़ा है वह नहीं मुड़ना चाहिए सगो उसकी बंदगी अते नेक कर्म करते हुए जिहड़ा है अपना जीवन जिहड़ा गुजारना चाहिए है तां जो उसकी कृपा दृष्टि तेनू हासिल होवे ते जिहड़ा तेरा जिहड़ा है अगा जिहड़ा है वह सवर जावे। सो अगे चलदे हां जी कहिंदे फरीदा पन्नी कड़ी सोवटनी सोवनवी टुटी नागर लच इजराइल फरिश्ता के कर नाठी अज। सो इस वच भी नाशवंता का ही वर्णन किया है मौत की अटलता के बारे में शेखप्रीत जी ने दसिया है कि मौत अटल है एक ना एक दिन आनी ही है। सो शेखप्रीत जी कहते हैं कि साढ़े शरीर रूपी भांडिया जिहड़ा भांडा है वह एक दिन भज जाएगा साडा शरीर रूपी भांडा एक दिन भज जाएगा साहां दी सुंदर लच टुट जाएगी। सो गले गवांढ विच किसे हो विच कोई किसी की मौत बारे दसते हुए बाबा फरीद कहते हैं कि मनुख देख अज मौत का फरिश्ता इजराइल किसी के घर किसी दूसरे के घर परौना बन के आया है उसके शरीर विचों जिंद रूपी लाड़ी नूं लै जाएगा पर तू जिहड़ा है इस वलों अवेसला ना हो। सो तेनू भी मौत का फिक्र करते हुए चंगे कर्म करने चाहिए हैं परमात्मा की बंदगी करके इस परमात्मा दीयां रहमतां नूं हासिल करन वाला बनना चाहिए है नेक अमल करने चाहिए है चंगे काम करने चाहिए हैं ता जो
तेरे उत्ते परमात्मा की दृष्टि हो जावे, उसकी रहमत प्राप्त हो जावे, ते तेरा जिहड़ा आउण वाला सारा समा है वह सुधर जावे, सो सवर जावे। सो इस करके मनुख नूं जिहड़ा है परमात्मा की भगति जिहड़ी वल जिहड़ा है प्रेरण की कोशिश जिहड़ी है इत्थे शेख फरीद जी ने की है। सो बाकी दे कुछ जिहड़े श्लोक हन वो रह गए हैं, वो असीं साडी अगली क्लास के करांगे। अज की साडी जिहड़ी क्लास है वो आपां इत्थे समाप्त करांगे। मिलते हैं साडी अगली क्लास के शेख फरीद जी के बाकी रह गए श्लोकां दे नाल। सो अज की क्लास इत्थे ही खत्म हुंदी है। धन्यवाद जी।